क्या आपके खर्राटों की आवाज पूरे घर में सुनाई देती है? नमस्कार, मैं डॉक्टर राकेश मीणा, सीनियर ईएनटी स्पेशलिस्ट, जयपुर ईएनटी हॉस्पिटल। अगर खर्राटों के साथ नींद में सांस रुकता है, सुबह सिर दर्द रहता है या दिन भर नींद जैसा आता रहता है, तो यह स्लीप एपनिया का संकेत हो सकता है। इस स्थिति को नजरअंदाज नहीं करें, क्योंकि नजरअंदाज करने की वजह से हृदय रोग या हाई ब्लड प्रेशर या अन्य गंभीर समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपको ऐसे लक्षण हैं तो समय पर ईएनटी जांच अवश्य करवाएं।